रेसिपी दिखाते हैं जो हम क्या बनाएंगे। कि पकौड़ी इसमें क्या क्या चीज़ डाल के। अगर आप लोग को अच्छा लगेगा तो ज़रूर देखिएगा इस रेसिपी को। मेथी को काट के और फिर इसका उसमें 1.5 कटोरी इससे बेसन डाले हैं और इसमें अब सारा सामग्री मिला। इसी में हम थोड़ा हरा प्याज डाल देते हैं। इसी में थोड़ा ये अदरक भी डाल देते हैं। नमक हम स्वाद अनुसार इसमें डाल लेते हैं। हल्दी पाउडर भी डाल देते हैं थोड़ा। हल्का सा इसमें गोलकी पाउडर, थोड़ा सा एकदम जरा सा अजवाइन, कुटा हुआ लाल मिर्च, थोड़ा सुन जीरा, नमक, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट, सारा चीज को इसको मिला लेते हैं। फिर हम इसको मिला लेते हैं। देंगे तो बेसन का स्वाद आ जाएगा, मेथी का स्वाद नहीं रहेगा। बेसन नहीं देंगे ज़्यादा, बेसन रहेगा ज़्यादा तो मेथी का स्वाद नहीं रहेगा। आप लोग को अगर अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा अंजना रेसिपी को। चलिए अब गैस की तरफ चलते हैं, छान लेते हैं। मेथी कोफ्ता बन रहा है। पहले कुछ रख लेंगे ऐसे ही को लगा देंगे, ग्रेवी डाल देंगे, मेथी कोफ्ता बन जाएगा। पालक कोफ्ता और कद्दू का कोफ्ता और सारा चीज़ का कोफ्ता तो बहुत खाए होंगे। एक बार इस मेथी का भी कोफ्ता आप लोग बना के ट्राई कर लीजिएगा, देखिएगा कितना स्वादिष्ट बनता है। सारा कोफ्ता को हम फ्राई कर लेते हैं। आपको आगे इस तरह से एकदम पूरा क्रिस्पी करारा, इसको पकौड़ा के रूप में खाइए या कोफ्ता में बना आप लोग खाइए, कितना टेस्टी स्वादिष्ट बनता है। तेल दे दिए हैं बनाने, चलिए मेथी और इसमें जीरा, तेल, मिर्च, तेजपत्ता, प्याज, इसमें डाला हुआ है इसलिए जरा सा नमक देंगे। इसमें टमाटर, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, इसमें सारा मिक्स मसाला है। एकदम थोड़ा सा मसाला डालेंगे। ये ग्रेवी में बेसन रहता है वैसे भी गाढ़ हो जाता है। चम्मच कोफ्ता मसाला डाल दें। चम्मच ये लाल मिर्च, मसाला मेरा भुजा गया। ग्रेवी कोफ्ता हम डाल, चावल, पराठा, रोटी के साथ खाइए। ये कोफ्ता मेरा रेडी है और धनिया पत्ता से हम इसको सजा लेते हैं। और आप लोग को अगर पसंद आवे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा अंजना रेसिपी। और ये मेथी का कोफ्ता एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए इस तरह से इसका कोफ्ता होता है। तो खाने का ऐसे मन करे ऐसे भी खा सकते हैं। मेथी का पकौड़ी, पकौड़ा, कोफ्ता दोनों बना ट्राई करिए। इस तरह से आपका डायबिटीज़ वाला जो खाएगा
करेगा। और आप लोग भी इसको खाइए। चलिए हम चलते हैं सबको सर्व करने के लिए। आप लोग भी एक बार ट्राई करके बनाइएगा ज़रूर।